अगर आप इस चैनल पर नए हैं और पशु संबंधी ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में घंटे के निशान को दबाना ना भूलें। नमस्ते किसान बंधु, मैं कैलाश चौबे अपने चैनल पशुपालन सेवा में आपका स्वागत करता हूं। किसान बंधु, इस समय जैसे कोरोना चल रहा है, आदमी उसी तरह मवेशी में भी वो हांफनी का बीमारी चल रहा है। मवेशी एक बैग आप स्वस्थ मवेशी है, आप गए बाढ़ में बांधे हुए हैं, सुबह जानते हैं निकालेंगे ताकि मवेशी हाँफ रही है, लार दे रही है, मुंह से फीवर हो जाता है, हाँफने का शिकायत ज्यादा हो जाता है, मवेशी बैठती नहीं, हमेशा खड़ी रहती है। इसमें किसान बंधु, आपकी मवेशी प्रेग्नेंट है या बच्चा दी है, छोटे बछड़े हैं, सबको दवाई बताऊंगा। ये बीमारी बहुत जटिल बीमारी, इसमें इन्फेक्शन हो जा रहा है गला में, जैसे आदमी को कफ बन रहा है कोरोना में, उस तरह मवेशी में भी गला संबंधी बीमारी हो रहा है पशुपालक भाई। इसमें आपकी मवेशी को गाय बछड़े हैं, भैंस है, पड़िया है, किसी को गला संबंधी बीमारी होता है, मुंह से लार आने लगता है, मवेशी लंबा सांस घिसने लगती है, आप सब अस्वस्थ महसूस करने लगती है, बैठने में असमर्थ हो जाती है। कई तरह का बीमारी है, फंगल इन्फेक्शन गला का बीमारी है पशुपालक भाई, मवेशी में बीमारी हो रहा है, इस समय मुझको देखने को मिला है। इसके लिए किसान बंधु, आप लोग को हम दवाई बता रहा हूँ जो इंजेक्शन फॉर्म में है, इसको आप लोग दीजिए या किसी डॉक्टर को बुलाकर दिलवाइए, बहुत बढ़िया काम करेगा। इंड्रोफ्लोक्सासिन का इंजेक्शन आता है बीरबैक कंपनी का, फोर्टवीर नाम से 100 ml का वायल में इंजेक्शन 30 ml भी आता है। आप लोगों को 10-10 ml फोर्टवीर इंजेक्शन 10 ml प्रतिदिन, उसके साथ कोई भी मेलोक्सी के पैरासीटामोल का इंजेक्शन जैसे मेलोनेक्स है आप दिलवा सकते हैं। मेलोनेक्स प्लस इंजेक्शन आता है, उसको 10 ml और 10 ml फोर्टवीर, आप उसके 10 ml भी ये इंजेक्शन आप दिलवाइए। आपके मवेशी का जितना भी गला संबंधी बीमारी है, इसका 3 रोज देना है। 3 रोज दिलवाइए पशुपालक भाई। मुंह से लार दे रही है, हाँफ रही है, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रहा है, ये प्रेग्नेंट गाय भैंस है, उसको भी आप इस इंजेक्शन दे सकते हैं पशुपालक भाई। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। बछड़े है तो जो डोज बताए हैं उसका आधा डोज दीजिएगा। किसान बंधु, फोर्टवीर में इंड्रोफ्लोक्सासिन रहता है। इंड्रोफ्लोक्सासिन जो आप देख रहे हैं कि हाँफ रही है या मुंह से गा जा रहा है, नाक से डेटा पोटा आ रहा है या गला संबंधी बीमारी है, उसमें इंड्रोफ्लोक्सासिन का इंजेक्शन बहुत कारगर है। और बुखार में मेलोक्सी के पैरासीटामोल का इंजेक्शन काम करेगा। ये भी दे दिया जाता है कि रिएक्शन उक्शन न करे। किसान बंधु, ये इंजेक्शन आप 3 इंजेक्शन किसी पशुपालक भाई, किसी भी पशु डॉक्टर को बुलाकर आप दिलवा सकते हैं। हमारा दावा है कि आपकी मवेशी के कोरोना जो बीमारी चला है, जिसमें मवेशी हाँफ रही है, गाय दे रही है, गला में सूजन हो जा रहा है, इस सब में दवाई इंजेक्शन काम करेगा। किसान बंधु, एक बार इंजेक्शन दिलवाकर हमको बताइएगा। आपको चैनल में हमारा स्वागत रहेगा। हमेशा आपका हम कमेंट सुनते रहेंगे, देखते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।